बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एसिड ब्रोकर चांद और मैं हूं चांद भट्टी। जो हमारे टिकटॉक से व्यूवर्स आए हैं हम उनको वेलकम बैक करते हैं, और जो हमारे न्यू व्यूवर्स आए हैं मैं उनको बताता चलूं कि हम एज ए पाकिस्तानी हमने टूर किया सैलाब ज़दगान के जितने भी इलाके थे, जितने भी एरिया से पिछले कुछ महीनों से बारिशों ने और सैलाब जैसी कुदरती आफात ने पाकिस्तान को बड़ा मुतासिर किया। खास तौर पे जनूबी पंजाब के एरियाज की बात करें तो 100% तौर पर ये तबाह हो चुके हैं। लोगों के घरों के ऊपर से पानी गया, लोगों के घर बह गए, सब कुछ खत्म हो गया। तो उनके लिए हम स्पेशल ऑफर लेकर आए हैं। उनके लिए हम लेकर आए हैं एज ए पाकिस्तानी, एज ए रियल्टर हम उनकी क्या मदद कर सकते हैं। उनके लिए हम लेकर आए हैं स्पेशल ऑफर। हम लेकर आए हैं उनके लिए इंस्टॉलमेंट के ऊपर प्लॉट। जैसा कि आपको पता है कि हमारे पास इंस्टॉलमेंट के ऊपर घर भी थे, हमारे पास उनके प्लॉट भी थे। तो हम उनके लिए जो प्लॉट के अंदर लेकर आए हैं उसके अंदर हम स्पेशल डिस्काउंट लेकर आए हैं। तो कैटेगरी की बात करें तो इस वक्त हमारे पास 3, 4, 5 और 6 मरला कैटेगरी के आपको प्लॉट मिलते हैं। तो 3 मरला कैटेगरी के प्लॉट का मैं आपको एक रिव्यू देता हूँ। बाकी आप हमारे नंबर पर दिए गए नंबर पर रब्ता करके आप हमारे ऑफिस में आके बाकी डिटेल भी दे सकते हैं। तो मैं आपको 3 मरले की डिटेल बताता हूँ। अगर आप इसकी टोटल कीमत की बात करें तो आपको 8.5 लाख रुपए पर मरला की डिमांड मिलती है, ये ऑलमोस्ट फिक्स है। और अगर आप इसको 7 ईयर के ऊपर, 7 ईयर का आपको प्लान मिलता है। 7 ईयर के प्लान के ऊपर अगर आप इसको कंप्लीट करते हैं तो आप इसका पर मरला जो है वो पर ईयर आप 40,000 बढ़ाते रहेंगे। 3 मरला की जो हम इसकी डिमांड कर रहे थे डाउन पेमेंट की, तो उसकी 15 लाख रुपए डाउन पेमेंट हम रेगुलर में डिमांड कर रहे थे। लेकिन जो फ्लड विक्टिम्स के लिए हम स्पेशल ऑफर पैकेज लेकर आए हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ आपने 5.5 लाख रुपए डाउन पेमेंट करनी है, और इस पे आपके फाइल की बुकिंग हो जाएगी। मैं 3 मरला की बात कर रहा हूँ, 3 मरला कैटेगरी के प्लॉट की। और इसकी जो पर मंथ किस्त बनती है वो भी बहुत फ्रेंडली है, बजट फ्रेंडली। आपको इसकी किस्त देनी पड़ेगी, इसकी कोई इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये हमारे फ्लड विक्टिम्स के लिए जितने भी हमारे हैं सैलाब मुतासरीन हैं उनके लिए हम ये पैकेज लेकर आए हैं। दूसरी जो ऑफर लेकर आए हैं, कमीशन जो बनता है, जो हमारी मजदूरी बनती है एज ए रियल्टर, उसके अंदर भी हम आपको स्पेशल डिस्काउंट देने वाले हैं। जो भी आप अगर हम आप हमसे घर परचेज करते हैं नेट कैश के ऊपर, बहुत सारे ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बोसन रोड के ऊपर, मालो मुल्तान के अपोजिट। इसके सराउंडिंग में बेतहाशा हमारे पास नेट कैश के ऊपर घर हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल करके आप उनको विजिट भी कर सकते हैं। सैलाब ज़दगान के लिए हम स्पेशल ऑफर लेकर आए हैं, इंस्टॉलमेंट का प्लान लेकर आए हैं। 3, 4, 5, 6 मरला कैटेगरी के प्लॉट हैं। आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल करके मजीद हमारी गाइडलाइन हासिल कर सकते हैं। हमारे ऑफिस की लोकेशन है मालूम मुल्तान को आप जैसे क्रॉस करेंगे तो आपको नॉर्दर्न बाईपास चौक मिलता है। यहाँ से एमपीएस रोड से जैसे ही आप आगे जाते हैं तो आपको मिलता है वो उसी रोड पे आके आप हमें कॉल करेंगे, वहाँ पर आपको हमारा ऑफिस मिलता है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल करके आप अपने प्लॉट बुक करवा सकते हैं। और ये जो कमीशन की डिस्काउंट ऑफर है, दिस डिस्काउंट ऑफर ओनली फॉर फ्लड विक्टिम्स। अल्लाह हाफ़िज़।